वंशिका, किसने गिराया तुम्हें? उस लड़की ने। ए, क्यों मारा तूने मेरी बेटी को? ये मेरे चिप्स ले रही थी। चुप, ज्यादा मत बोल। दीदी क्या हुआ? आंटी ने मुझे मारा। इसने मेरी बेटी के चिप्स लिए थे। अनाया, आपके चिप्स कहाँ हैं? यही है मेरे चिप्स। अरे, ये चिप्स किसके हैं फिर? हाँ, ये है मेरे चिप्स। तो ये अनाया के हुए ना? लो अनाया। अरे सॉरी बेटा, मैंने आपको गलती से मार दिया। छोड़ो, ये मेरे चिप्स हैं। हटो यहाँ से। मम्मा। क्या हुआ वंशिका, किसने गिराया तुम्हें? उस लड़की ने। ए, क्यों मारा तूने मेरी बेटी को? ये मेरे चिप्स ले रही थी। चुप, ज्यादा